हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो पोवा 5 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप कॉल करते समय यानी कॉल के समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपकी कॉल के समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में फाइल का ये ऐप होता है, फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। ठीक है, अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है ये वाला, ये एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू। इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो नीचे की साइड में माइक होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के माइक्रोफोन में ना थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज सामने वाले को नहीं जा पाती है। ठीक है, तो अगला काम आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपका एक ये पेज आता है। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है। ठीक है ना, अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। ठीक है, आपको नीचे की साइड सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपका इस वाले पेज में नीचे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। ठीक है ना, अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन होता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, फिर इसे आपको फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों को आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।